खैबर पख्तूनख्वा समेत मुल्क भर में 48 घंटों के दौरान शदीद बारिशों से सैलाबी सूरत हाल का खदशा। NDMA अलर्ट के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा के कई इलाकों में तूफानी बारिशें मुतवक्के हैं। खैबर पख्तूनख्वा में PATM में अमले की छुट्टियां मनसूख कर दी गई हैं। गिलगित बल्तिस्तान के कुछ इलाकों में ग्लेशियर्स पिघलने से सैलाबी सूरत हाल का खतरा है, जबकि आज़ाद कश्मीर के इलाकों में भी शदीद बारिशों और अर्बन फ्लडिंग का खदशा है। कराची समेत सिंध के कई शहरों में शदीद बारिशों का इम्कान है। NDMA के मुताबिक बारिशों से पंजाब के कई शहरों में सैलाबी सूरत हाल का खदशा है।